पंछियों की सबसे खतरनाक आवाज है जिन्हें आज आप पहली बार सुनोगे। तो लाइक और सब्सक्राइब कर दो अगर ये कैट तुम्हें प्यारी लगती है। नंबर 1, व्हाइट बेलबर्ड। इस अजीब से दिखने वाले पंछी की आवाज बिल्कुल किसी जंग के सायरन जैसी है। नंबर 2, स्क्रीमिंग पीहा। ये मासूम सा बर्ड ज्यादातर साउथ अमेरिका के जंगलों में पाया जाता है, जिसकी आवाज सुनकर पूरा जंगल कांप उठता है। नंबर 3, कॉमन लून। ये बर्ड अपनी खतरनाक आवाज के लिए काफी मशहूर है और अगर आपने इसकी आवाज रात के अंधेरे में सुनी तो आप भी डर सकते हो।